अरे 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 तू तो रोने लग गई। तुझे गुब्बारा चाहिए ना, मैं दिलाता हूँ। आजा आजा, दो गुब्बारे लेना। ये लो। तुम रोज रोज झूठ बोलकर गुब्बारे मांगती रहती हो। आप इतने बड़े आदमी हैं, इसकी बात क्यों मानते हैं? अरे उसकी बात कैसे नहीं मानूंगा, जरा उसकी मुस्कान तो देखिए, देखिए कितनी खुश है। मैं कल भी गुब्बारे खरीद के दूंगा। ठीक है, ये लो खाओ। उमर फारूक 2 मिनट में बाहर निकलने वाला है। लॉन्च के लिए तैयार हूँ, वेटिंग फॉर योर कंफर्मेशन। Is the southern perimeter clear? सदर्न पैरामीटर मत बता। नहीं बताने पे अगर इम्पैक्ट हो गया तो? हो जाएगा तो भी कुछ नहीं कर सकते। वो 2 मिनट में वहाँ से चला जाएगा और उसके बाद हम कुछ नहीं कर पाएंगे। साउथ पॉइंट क्लियर, साउथ पॉइंट क्लियर।